गर्मियों के मौसम में अपने घर को ठंडी हवा और एक शानदार आधुनिक लुक देने के लिए एक बेहतरीन सीलिंग फैन का होना बहुत जरूरी है। आज हम बात करेंगे ओरिएंट इलेक्ट्रिक अरेटा ट्रेंड्स के बारे में। ये इक्विपमेंट अपनी हाई स्पीड और आकर्षक डिजाइन के साथ परफेक्ट चॉइस है। फीचर्स की बात करने से पहले अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से खरीद सकते हैं या फर्स्ट कमेंट में दिए हुए लिंक से भी खरीद सकते हैं। यहाँ पर आपको सबसे सस्ते रेट में भी मिलेगा। मेटालिक फिनिश बॉडी एंड यूनिक फ्लोरल पैटर्न। इस सीलिंग फैन का पर्ल मेटालिक व्हाइट कलर इसे एक बेहद प्रीमियम और आकर्षक लुक देता है। इसके सेंटर में मौजूद मोटर हब का डिजाइन काफी क्लीन, मॉडर्न और मजबूत है, जो इसे लंबी लाइफ देता है। इसकी तीनों ब्लेड्स पर एक बेहद ही खूबसूरत और यूनिक फ्लोरल पैटर्न प्रिंट किया गया है। ये खास लीफी डिजाइन इसे बाजार में मौजूद साधारण फैन से बिल्कुल अलग बनाता है। ये आकर्षक पैटर्न आपके कमरे के इंटीरियर डेकोरेशन के साथ आसानी से मैच हो जाता है और घर को स्टाइलिश टच देता है। एरोडायनामिक ब्लेड डिजाइन एंड सिक्योर माउंटिंग। शानदार कूलिंग परफॉर्मेंस के लिए इस फैन में एक 200 mm स्वीप वाली हाई क्वालिटी एरोडायनामिक ब्लेड्स का इस्तेमाल किया गया है। ये ब्लेड्स कमरे के हर कोने में हाई स्पीड हवा का बेहतरीन फ्लो सुनिश्चित करती है। इन ब्लेड्स के साथ एक काफी मजबूत माउंटिंग ब्रैकेट जुड़ा हुआ है, जो फैन की सुरक्षित और वाइब्रेशन फ्री इंस्टॉलेशन में मदद करता है। इसके अलावा इसकी खास एडजस्टेबल हाइट डाउन रॉड के कारण आप इसे अपनी सीलिंग की ऊंचाई के अनुसार बिल्कुल सही पोजीशन में आसानी से सेट कर सकते हैं, जिससे परफॉर्मेंस बढ़ती है। अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से खरीद सकते हैं या फर्स्ट कमेंट में दिए हुए लिंक से भी खरीद सकते हैं। यहाँ पर आपको सबसे सस्ते रेट में भी मिलेगा। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन करें। थैंक यू।